हेलो, तो आज मैं आपको बताऊंगी कि हम होममेड कफ एंड कोल्ड के लिए बच्चों के लिए कैसे ऑयल बना सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे लिया है 1 बाउल ऑफ मस्टर्ड ऑयल, गार्लिक, हाफ अनियन, सम तुलसी, बेसल सीड्स, साबुत काली मिर्च, ब्लैक पेपर, क्लोव, लौंग, कैरम सीड्स, अजवाइन, बड़ी इलायची, दालचीनी, सिनेमन, जिंजर। अब हमें क्या करना है, ऑयल को प्रीहीट करना है। जब ये प्रीहीट हो जाएगा तो आपको इसके अंदर 1 बाय 1 ऑल द इंग्रेडिएंट्स ऐड करने हैं। कीप अ नोट दैट इट शुड बी ऑन लो फ्लेम, बिल्कुल सिम पर हमें इसे रखना है और ये करीब 15 से 20 मिनट ले लेगा। इट डिपेंड्स ऑन वेदर एंड टेम्परेचर कंडीशंस ऑल्सो। इसे 2-3 बार हमें अच्छे से छानना है। फिर अभी हम इसे हाफ रिड्यूस होने तक पकाएंगे, तो इन सब चीज़ों का एसेंस इसके अंदर आ जाएगा। एंड बिलीव मी, इट रियली वर्क्स, बट ट्राई इट ऑन योर सेल्फ फर्स्ट, देन गिव इट टू योर बेबी। छोटे बच्चों के लिए 0 to 6 months ओनली 1 ड्रॉप इज़ इनफ। आप एक ड्रॉप नोज़ में डाल सकते हैं और इधर 1 ड्रॉप इन माउथ। अगर ज़्यादा है तो आप दोनों में भी डाल सकते हैं। 15 मिनट के बाद आपको ये कुछ ऐसा दिखेगा एंड यू विल स्टार्ट गेटिंग द फ्रेग्रेंस। नाउ इट्स अराउंड 25 minutes एंड यू कैन सी इट्स ऑल बर्न्ड। सारे सेंसेस ऑयल में आ चुके हैं, तो अब हम इसे सीव करेंगे। सी इट्स ओनली हाफ अ बाउल नाउ। इसको हमने थोड़ा सेटल डाउन होने देना है एंड देन यू कैन फिल इट इन द ड्रॉपर बॉटल।